Hello students, myself Professor Anjali Patel from Ropal BBA College, Vapi. Our subject, Entrepreneurship Development with respect to your semester 3rd in your SYBBA. In today's section, we will learn the basic difference between entrepreneur and entrepreneurship. Now you know very well who is an entrepreneur. An entrepreneur is a person who do some actions or process and start his venture, that is entrepreneurship. Now let's understand what is the basic difference between an entrepreneur and entrepreneurship. Entrepreneur is a person who does some process. So entrepreneurship will be a process and entrepreneur will be a person. Entrepreneur is an organizer. That organizer will start an organization. Entrepreneur is an innovator who do something innovative, That innovator will be converted in entrepreneurship as an innovation. Entrepreneur will be a risk taker. He used to take a risk. Entrepreneurship will be a risk bearing. जो वो रिक्स लेता है वो रिक्स को वो बैर करता है. एंटरप्रेन्योर विल बी मोटिवेटर. दैट मोटिवेटर विल बी कन्वर्टेड इन एंटरप्रेन्योरशिप हैज अ मोटिवेशन. एंटरप्रेन्योर इज अ क्रिएटर. दैट क्रिएटर विल बी कन्वर्टेड इनटू क्रिएशन इन योर एंटरप्रेन्योरशिप. एंटरप्रेन्योर विल बी योर विजुलाइज. एंटरप्रेन्योरशिप विल बी विजन. एंटरप्रेन्योर इज अ लीडर. एंटरप्रेन्योरशिप विल बी अ लीडरशिप. एंटरप्रेन्योर इज अ इमिटर एंड एंटरप्रेन्योरशिप इज इमिटेशन. Now let's see this basic entrepreneur and entrepreneurship. इतना याद रखना कि entrepreneur जो होते हैं वो बंदे होते हैं और वो बंदे सब process करते हैं, actions करते हैं और उसी को वो entrepreneurship start करते हैं. तो जो भी चीज वो बंदा कर रहा है वो बंदे को हम person बोलेंगे. He will be an organizer, he will be an innovator, he will be a risk taker, he will be a motivator and that will be converted in some process or actions. That will be a process, organization, innovation, motivation, creation. So that is a basic difference between entrepreneurship and entrepreneur. That need to be understand with a single word only. You don't have to be in detail. आपको ये basic difference detail में नहीं जाना है. एक single word से ही आपको समझना है कि entrepreneur और entrepreneurship में difference क्या है. Now let's understand what is meant by intrapreneur. Now, intrapreneur is an employee who is tasked with developing an innovative idea. Entrepreneur के बारे में आपने समझा है कि entrepreneur वो बंदा होता है जिसके पास innovative skills होती है, वो अपना risk taker skill होती है और organizing resources करते हैं और अपना entrepreneurship start करते हैं. अभी वही चीज़ एक बंदा कर रहा है but within the organization वो कर रहा है, उसको हम बोलेंगे intrapreneur. So, intrapreneur is an employee. वो उसका task यही है कि उसको continuous अपने इनोवेटिव आइडिया का तो प्रोजेक्ट को डेवलप करना है बट विद इन द कंपनी वो कर रहा है. कंपनी में हैज एन एम्प्लॉय के बेस में वो अपने इनोवेटिव वे में आइडिया जनरेट कर रहे उस बंदे को हम बोलेंगे एंटरप्रेन्योर. सो एंटरप्रेन्योर मे नॉट फेस द आउटसाइड रिस्क और रिप द आउटसाइड रिवॉर्ड्स लाइक एन एंटरप्रेन्योर बट He used to do innovative things, he used to develop new ideas, he used to have a project development, but within the organization, जैसे वो has an employee अपना कुछ नया ideas develop कर रहे हैं उसको हम बोलेंगे intrapreneur. अभी entrepreneur जो होते हैं ना वो self motivated है, proactive, action oriented people who take initiative to develop a new innovative product or a service. अभी इंटरप्रेनर को पता है कि उसका फेलियर जो है वो उसको पर्सनल कॉस्ट बेयर नहीं करने वाला है जैसे कि वो एंटरप्रेनर में उसको रिस्क बेयर करना पड़े. सो ऑर्गेनाइजेशन ही सारे लॉस बेयर करने वाले हैं. सो इंटरप्रेनर कंटिन्यूस जो होते हैं वो न्यू इनोवेटिव आइडियाज जो है वो डेवलप करते हैं. अभी अकॉर्डिंग टू गिफर्ड पिनकोड एन इंटरप्रेनर इज एन एंटरप्रेनर विद इन एन ऑलरेडी एस्टेब्लाइज ऑर्गेनाइजेशन. जो ऑर्गेनाइजेशन ऑलरेडी सेटअप है, जो ऑर्गेनाइजेशन ऑलरेडी आपका डेवलप है, जो एंटरप्रेनरशिप ऑलरेडी स्टार्ट होके डेवलप है और उसमें आप एज एन एम्प्लॉय काम कर रहे हैं और न्यू इनोवेटिव आइडियाज डेवलप कर रहे हैं उस बंदे को हम बोलेंगे इंटरप्रेनर. नाउ लेट्स सी द फंक्शंस ऑफ एंटरप्रेनर. In your previous video, we have go through the qualities of entrepreneur. Now we will go through the functions of an entrepreneur. First function, that is your idea generation. The main function or function of an entrepreneur is nothing but an activities of an entrepreneur being done by an entrepreneur. So, यहाँ पे ये समझने में कौन सी activity has an entrepreneur हमें करनी चाहिए. So, this topic is nothing but activity being performed by an entrepreneur. First is idea generation. This is the most important function of an entrepreneur. Idea generation can be possible to
include a vision, insight, observation, education, training, exposure to environment. Environment से भी आपका idea generate हो सकता है, अपने खुद के vision से भी idea generate होगा, आपके खुद के education से भी आपका idea generate होगा, environment scan करोगे उससे भी आपका idea generate होगा, market survey करोगे, seminars attend करोगे, workshop attend करोगे, exhibition देखोगे, तो बहुत सारे idea generate हो सकती है. तो first function entrepreneur का क्या होता है कि idea generate करना है. Second is your determination of objective. Entrepreneur should be very much clear about the nature of the business, type of the business, whether he want to have in a category of manufacturer or service. That clear idea उसको होना चाहिए जिससे ही वो ऑब्जेक्टिव जो है वो डिटरमाइन कर सकते हैं. उसको पता होगा कौन सा बिजनेस स्टार्ट करना है, कौन सा बिजनेस टाइप ऑफ बिजनेस उसको स्टार्ट करना है, तभी वो अपना ऑब्जेक्टिव जो है वो डिटरमाइन कर सकते हैं. तो नेक्स्ट फंक्शन क्या होता है, नेक्स्ट एक्टिविटी क्या होगी एज एन एंटरप्रेनर, कि उसको ऑब्जेक्टिव को डिटरमाइन करना है ऑन द बेसिस ऑफ द नेचर एंड द टाइप ऑफ द बिजनेस. दैट इज द सेकेंड फंक्शन बींग परफॉर्म बाय एन एंटरप्रेनर. थर्ड फंक्शन दैट इज रेजिंग अ फंड. As we know that all the activity of an entrepreneur should depend upon the finance and its proper management. So it's a responsibility of an entrepreneur to raise adequate funds internally as well as externally. उसको ये awareness होनी चाहिए कि कौन से source of finance है, source of funds है, formalities कैसी है funds raise करने के लिए, कहाँ से वो funds raise कर सकता है, कहाँ से उसकी legal formalities क्या है funds raise करने के लिए. और उसको ये भी पता होना चाहिए, उसको वो भी अवेयरनेस होनी चाहिए कि गवर्नमेंट की इंसेंटिव्स का तो गवर्नमेंट की स्कीम कौन सी है जिससे उसको बेनिफिट हो. दैट इज अ नेक्स्ट एक्टिविटी बींग परफॉर्म बाय एन एंटरप्रेनर. दैट इज नेक्स्ट फंक्शन बींग परफॉर्म बाय एन एंटरप्रेनर. नेक्स्ट वन इज रिक्रूटमेंट ऑफ मशीनरी. Whenever you are starting an entrepreneurship, you need a machinery to start your production, to start your manufacturing industry. So, its function as an entrepreneur is to acquire machinery. Uske basic necessary things जो उसको required है, उसको सारी knowledge होनी चाहिए. That is detail of technology के बारे में उसको awareness होनी चाहिए, detail of technology के बारे में उसको knowledge होनी चाहिए. Install capacity machine की क्या है वो भी उसके ऊपर उसकी knowledge होनी चाहिए. Manufacturer supplier का नाम क्या है, आफ्टर सेल सर्विस फैसिलिटी क्या मिल सकती है, वारंटी पीरियड क्या है, लाइफ ऑफ मशीनरी क्या है, वो उसकी सारी नॉलेज उसके पास होनी चाहिए. अब वेन एवर ही यूज टू प्रोक्यूर द मशीनरी. तो एक्टिविटी वेल प्रोक्यूरमेंट ऑफ मशीनरी ऑफ एन एंटरप्रेनर इज ही शुड हैव अ डिटेल नॉलेज ऑफ द मशीन इंस्टॉल इन हीज एंटरप्रेन्योरशिप. नेक्स्ट वन इज ए प्रोक्यूरमेंट ऑफ रॉ मटेरियल. Entrepreneur has to identify the cheap and regular source of supplier of a raw material. जितना वो इजी वे में अपना रॉ मटेरियल इंपोर्ट कर सकता है, आइडेंटिफाई कर सकता है रेगुलर और चीप सोर्स, उसे उसका ही बेनिफिट होगा कि उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो होगा वो कम होगा और कंपटीशन जो है वो स्मूथ वे में वो फेस कर सकता है. तो प्रोक्योरमेंट ऑफ रॉ मटेरियल मतलब उसका इस फंक्शन में उसका क्या काम है कि ही नीड टू फाइंड रेगुलर एंड अ चीप सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल. दैट इज योर प्रोक्यूरमेंट ऑफ रॉ मटेरियल बींग अ फंक्शन बींग परफॉर्म बाय एन एंटरप्रेनर. नेक्स्ट इज योर मार्केट रिसर्च. मार्केट रिसर्च वी नो दैट इट इज सिस्टमेटिक कलेक्शन ऑफ डेटा रिगार्डिंग द प्रोडक्ट विच द एंटरप्रेनर वॉन्ट्स टू मैन्युफैक्चर. एंटरप्रेनर हैज टू अंडरटेक अ मार्केट रिसर्च इन ऑर्डर टू नो द डिमांड ऑफ द प्रोडक्ट. उस प्रोडक्ट की डिमांड क्या है, प्राइस क्या है इस प्रोडक्ट की, साइज क्या है मार्केट में उस प्रोडक्ट की, कॉम्पिटिटर कौन से हैं, ये सारी नॉलेज उसको स्ट्रेटेजी फॉर्मुलेट करने में हेल्प होगी. तो मार्केट रिसर्च बीइंग अ फंक्शन ऑफ एंटरप्रेनर दैट मींस ही शुड बी हैव अ नॉलेज अबाउट द डिमांड ऑफ द प्रोडक्ट, प्राइस, साइज ऑफ द मार्केट, कॉम्पिटिटर्स, एंड दिस फंक्शन इज नीड बी बींग परफॉर्म बाय एन एंटरप्रेनर. नेक्स्ट दैट इज योर फॉर्म्स ऑफ ओनरशिप. As an entrepreneur, you should be decide which form of ownership will be started. As a sole proprietor, partnership, joint venture, cooperative society. Because determination of ownership right is essential on the part of an entrepreneur to acquire legal title of an asset. If you are starting a sole proprietor, the legal right will be in your hand. If you are starting a partnership, the legal right will be in between two partners or more than two partners. That legal right के लिए आपको forms of ownership कौन सी start करनी है और उसकी related आपको activity जो है वो perform करनी होगी. Next is assumption of risks. That is
वी नो दैट एंटरप्रेन्योर अज्यूम ऑल द पॉसिबल रिस्क, वेदर वो सर्टन है कि अनसर्टन रिस्क है. जैसे कि न्यू इन्वेंशन आया, कंज्यूमर के टेस्ट एंड प्रेफरेंस में चेंज हुआ, तो उस रिस्क के बारे में उसको पहले से वो अज्यूम्ड करना चाहिए कि फ्यूचर में क्या होना चाहिए, उसके बारे में थोड़ी नॉलेज उसको होनी चाहिए जिससे वो प्रिपेयर्ड रहे. दैट इज एन अज्यूम्पशन ऑफ रिस्क. सो जैसे कि अभी कोविड आपका 19 का सिनेरियो चल रहा है, दैट इज अ रिस्क फॉर द बिजनेस इन एवरी सेक्टर. तो वो रिस्क कितना, मतलब हाउ मच दैट रिस्क विल बी कवर्ड इन विच टाइम पीरियड, उसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए और उससे ही आपको रेडी रहना चाहिए कि कैसे इस सिचुएशन से आप हैंडल करोगे. दैट इज अजम्पशन ऑफ रिस्क. नेक्स्ट वन इज इनोवेशन. हैज वी नो दैट एंटरप्रेन्योर मेन स्किल इज इनोवेटर. यू शुड बी इनोवेटर टू डेवलप अ न्यू आइडियाज, टू एड अ इंक्रीमेंटल वैल्यू इन एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट, टू हैव अ इनोवेटिव प्रोडक्ट सो दैट कंज्यूमर टेस्ट एंड प्रेफरेंसेज कैन बी सेटिस्फाइड. Consumer needs can be satisfied. That innovation should be there as a function of an entrepreneur. Next, business decision. We know that as an entrepreneur, we need to take n numbers of decision. That is nature and type of the goods to be produced. कौन सी industry start करनी है? कौन से method आपको use करना है? Business का size कौन सा होगा? टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन कौन सा होगा? तो हर एक में आपको डिसीजन लेना है. तो दैट इज ऑल्सो बिंग एक्टिविटी बिंग परफॉर्म बाय एन एंटरप्रेनर. एंड लास्ट इट इज ए मैनेजर फंक्शन. वी नो दैट इन मैनेजमेंट वी हैव लर्न अ मैनेजर फंक्शन, दैट इज प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग. तो एज एन एंटरप्रेनर यू आर ऑल्सो टर्न परफॉर्मिंग द मैनेजर फंक्शन ओनली. यू आर डूइंग द प्लानिंग, यू यूज टू हैव ऑर्गेनाइजिंग द रिसोर्सेज, यू यूज टू मैनेज योर ह्यूमन रिसोर्सेज, यू यूज टू गिव अ डायरेक्शन टू योर एम्प्लॉय, यू यूज टू लीड द एम्प्लॉय, यू यूज टू हैव अ कोऑर्डिनेशन अमॉन्ग द एम्प्लॉयज. तो दैट इज नथिंग बट अ मैनेजर फंक्शन बींग परफॉर्म बाय एन एंटरप्रेनर. सो दिस आर द एक्टिविटी बींग परफॉर्म बाय एन एंटरप्रेनर. हैज एन एंटरप्रेनर यू नीड टू परफॉर्म दिस फंक्शन to start your entrepreneurship. So that is the function of an entrepreneur. Hope you are clear with this section. In next section, we will learn about a new topic related to your idea generation and business strategy. Thank you, students.